हाय फ्रेंड्स, मैं मुकेश दिवाकर, मेरा चैनल दिवाकर के ब्लॉग्स में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं अपने गाड़ी जीतो प्लस में बैठा हुआ हूं और इस गाड़ी से रिलेटेड आज कुछ आपको जानकारी देने वाला हूं। मैंने इस गाड़ी को 5 जनवरी को ख़रीदा हुआ है 2023 और 5 तारीख से आज तक में जो मेरे पास जो इस गाड़ी को लेकर के जो अनुभव आया है, क्योंकि ड्राइव मैं जब से लाया हूं तब से मैं ही कर रहा हूं, तो मैं आप लोगों के बीच में कुछ इसके जो छोटी सी कमियां हैं मुझे नज़र आई, ये मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से शेयर करूंगा। क्योंकि कुछ भाई जो ये गाड़ी ख़रीदने वाले हैं तो उनके लिए ये ज़्यादा बेटर रहेगा ये वीडियो। तो वीडियो पर बने रहें और पूरा जानकारी लें, क्योंकि यह प्रॉब्लम अगर इस गाड़ी को लेंगे तो आपके ऊपर भी आने वाली है। तो अगर जानते रहेंगे तो आपको सॉल्व करने में आसानी होगा। तो वीडियो पर बने रहें, मैं आगे चल के आपको बताऊँगा कि इसमें किस तरह के प्रॉब्लम ज़्यादातर आते हैं। और छोटी सी प्रॉब्लम है रहने के लिए, पर बहुत बड़ा प्रॉब्लम भी है, क्योंकि अगर वक्त रहते सॉल्व ना किया जाए तो नया गाड़ी को भी आपको टोचन या खींच करके आपको लाना पड़ेगा। तो वीडियो को ना छोड़ें। अगर आपके पास यह गाड़ी है, न्यू आप ले चुके हैं या लेने वाले हैं, तो ये वीडियो पूरा देखिए, जिससे आपको पता चलेगा कि आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। क्योंकि मेरे साथ ये 2-3 बार आ चुका है, पर मेरे पास पहले से कुछ जानकारियाँ थी जिसकी वजह से मैं इस प्रॉब्लम को अच्छे से सोल्व कर पाया। तो वीडियो पर बने रहिए और मैं आपको बताता हूँ, दिखाता हूँ कि किस तरह का प्रॉब्लम इसमें ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो वीडियो पर बने रहें। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह का प्रॉब्लम। एक बार मैं अपने गाड़ी का पूरा नज़ारा आपको दिखा देता हूँ। इस तरह का है, और ये ग्लास वगैरह, लाइट्स, और ये गेयर, यहाँ कुछ सिस्टम वगैरह लगाने के लिए, उसके लिए स्विच वगैरह है। यहाँ म्यूजिक सिस्टम मैंने अभी तक नहीं लगवाया है। ये एक कुछ सामान वगैरह पकड़ने के लिए छोटी मोटी चीज़ों के लिए बॉक्स वगैरह है। ऊपर एक डिब्बा जैसा दिया हुआ है, एक छोटा सा वो है। और ये इसका मीटर मैं ऑन करके आपको चाबी दिखाता हूँ। इधर से चाबी ऑन होता है, जैसे इसको ऑन करेंगे इधर लाइट आ गया, आप देख सकते हैं मीटर चलने लगा है। और मैं आपको दिखाऊंगा मेरा गाड़ी अभी कितना चला है। तो आप देख सकते हैं 2470 किलोमीटर अभी चल चुका है गाड़ी। 5:44 हो रहे हैं। ये साइड में जो आपको ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है, ये टेम्परेचर का है। अगर ये बढ़ता है तो मान के चलिए आपका गाड़ी हीट हो रहा है। ओवर हीटिंग पर ये नहीं चलाना है गाड़ी। 4 कड़ी तक लगभग आ जाता है, उससे ऊपर जैसे कंटिन्यू चलते रहेगा। जहाँ तक मेरा मानना है, मैंने चलाया है कम से कम 110 किलोमीटर कंटिन्यू, पर उतना तक मुझसे ओवर हाई टेम्परेचर नहीं आया है इस गाड़ी में। और ये अभी फ्यूल इंडिकेटर है, ये अभी भी 2 कड़ी यहाँ से नीचे गया है। और मेरा इतना दिन के अनुभव के हिसाब से अगर 2 कड़ी जाता है तो 2 कड़ी के हिसाब से आपको 450 के आसपास का तेल लगता है। और ये इसका यूरिया इंडिकेटर ये वाला रहा, इसमें भी टाइमिंग दिखा रहा है 5:46। और ये मेरा ट्राइपॉड है, जो मैं जिसे बाइक से गाड़ी से चलते रहता हूँ, तो कुछ शूट वगैरह करने के लिए काम में आते हैं। और मैं इसको आपको अब आते हैं टॉपिक पर और बताता हूँ कि ये इसमें प्रॉब्लम किस तरह का आता है। तो वीडियो पर बने रहिएगा। मैं अभी शोर ऑफ करता हूँ पहले। देखिए मैंने ऑफ़ कर दिया, और ध्यान दीजिएगा मीटर के ऊपर मैं जैसे ऑन करूँगी इसमें कुछ ब्लिंकिंग आ गया, जो आपको दिखाना है उसी के बारे में बात करेंगे। तो मैंने ऑन किया और यहाँ पर एक लाइट दिखा रहा है, आप देखे होंगे इंडिकेट कर रहा है कुछ। तो यह जो प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, अभी मेरे गाड़ी पे सॉल्व हो चुका है, वरना ये कंटिन्यू यहाँ पर आपको शो करते रहता है। यहाँ पर 1 2 3 लाइन पर एक इंडिकेटर लगे हुए हैं, 6 इंडिकेटर है इसके ऊपर। और ये जो ब्लिंक किया था अभी, ये ऑन करने पर होता ही है, तो ये नॉर्मल है अभी, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। पर यहाँ का अगर कंटिन्यू ब्लिंक कर रहा है, आप चल रहे हैं और ब्लिंक कर रहा है, तो इस अवस्था में जैसे वहाँ रिजेक्शन लिखा हुआ आएगा और कुछ क्लीनिंग, रिजेक्शन क्लीनिंग ऐसे कुछ लिखा हुआ आता है। और वहाँ पर ये साइन जो अभी जला था, मैं एक बार आपको और दिखाने का प्रयास करता हूँ। ये देखिए मैंने ऑन किया तो तुरंत थोड़ा सा जला है, वही वाला इंडिकेट आपको करेगा। तो उस समय जब आपको इंडिकेट करेगा तो आपको क्या करना है, गाड़ी का जो स्पीड है ये आपको मेंटेन करके रखना है।
अगर आप 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से अगर चला सकते हैं गाड़ी को तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर इतना चलाते हैं तो 6 से 7 किलोमीटर के अंदर में आपको ये जो प्रॉब्लम है तो जहाँ पर जो शो करता है तो आसानी से दूर हो जाएगा, कोई परेशान होने की बात नहीं है। और अगर यह प्रॉब्लम आ जाता है आपको, ये जो प्रॉब्लम है वो आने के बाद भी जैसे आप गाड़ी को चलाते रहते हैं स्लो स्पीड पर, जैसे कि स्लो स्पीड बोलने से आपका 30, 35, 40 तक अगर चलाते हैं आप कंटिन्यू, तो इस अवस्था में क्या होगा कि यहाँ पर एक और इंडिकेटर है इसके जस्ट सामने पर, यहाँ जैसे एक ब्लिंक करेगा उसके फर्स्ट जस्ट बगल में एक और है, तो वो अगर आ गया या तो ये बार बार ब्लिंकिंग कर रहा है, ठीक है, तो उसके बाद क्या होगा कि आपका गाड़ी वहाँ पर डायरेक्टली हाई एक्सीलेटर होने के बाद में नो स्टार्ट लिखा हुआ आ जाएगा। तो नो स्टार्ट लिखा हुआ आ गया तो आपके पास ऑप्शन नहीं बचेगा, आपको सीधा गाड़ी को खींच करके आपके नज़दीकी महिंद्रा शोरूम पे लाना पड़ेगा गाड़ी को, तभी जो है आपका गाड़ी स्टार्ट होगा, अन्यथा नहीं होगा। ये कुछ बहुत सारे रीज़न की वजह से आते हैं, कभी जो डीएफ होता है वो लास्ट हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, तब भी वो सब प्रॉब्लम आता है। पर ज़्यादातर ये क्या है, जैसे गाड़ी स्लो स्पीड पर चल रहा है तो इसमें कुछ जो मिस्त्री ने मेरे को बताया है, क्योंकि मैं गया था जब मेरा गाड़ी में प्रॉब्लम आया तो मैं वही आपके पास शेयर कर रहा हूँ। तो इसमें यह हुआ था कि उसमें ईयर भर जाते हैं साइलेंसर पे, जिस वजह से यहाँ पर इंडिकेट करता है। तो जैसे ज़्यादा अधिक भर जाता है कम स्पीड पे चलाने पर तो इंडिकेट करेगा, और लास्ट में अगर आप फिर भी आप नहीं मानते हैं, धीरे धीरे चलाते रहते हैं, तो जो है लास्ट में नो स्टार्ट लिखा हुआ आ जाएगा तो गाड़ी बंद हो जाएगा। उसके बाद में आपको खींच करके लाना पड़ेगा, बाकी कोई ऑप्शन नहीं है। फिर मिस्त्री लोग अपने हिसाब से जो उसका प्रोसीजर है उसको कंप्लीट करेंगे तभी स्टार्ट होगा। फिर और आपको कैसे दूर कर सकते हैं आप स्वयं से, इसके ऊपर बात करते हैं। तो दूर करने के लिए सिंपली आप गाड़ी को मेंटेन करके रखें 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, यानी मोटा मोटी आप 50, 60, 55 ऐसे दौड़ाइए गाड़ी को, ज़्यादा से ज़्यादा 3, 4, 5 किलोमीटर, तो उतना में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। अगर गड्ढा ही रोड है तो उस समय पर तो आपको रुकना ही पड़ेगा, क्योंकि दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। तो जैसे बहुत ज़्यादा खाई वाला गड्ढा वाला रास्ता है, उबड़ खाबड़ है, इसमें तो आप 60-65 दौड़ा नहीं सकते। तो उस जगह में आपको क्या करना है, गाड़ी को पहले एक जगह पार्किंग पे खड़ा कर देना है, गाड़ी स्टार्ट करके छोड़ देना है। 30 से 35 मिनट गाड़ी खड़ा रहेगा, स्टार्ट इंजन रहेगा इसमें, कि उसके बाद में ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। कोई परेशान होने वाली बात नहीं है, बस समय और डीजल थोड़ा सा ज़्यादा जलता है, बस यही थोड़ा सा कमियाँ है इस गाड़ी के अंदर में। और आपके पास समय है, गाड़ी अच्छा मतलब रोड अच्छा है, तो आप 55-60 की स्पीड पर आराम से चलिए। आपका लगभग 3, 4, 5 किलोमीटर नहीं जाता है तो 6-7 किलोमीटर के अंतर्गत यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। मैंने खुद से किया है, और जब भी आता है तो मैं अच्छा कोई एरिया या रोड देख करके, या ख़राब रोड है तो उस रोड को छोड़ करके कोई दूसरा रोड अपना करके उसमें 5-6 किलोमीटर गाड़ी मजबूरन चलाना पड़ता है यार, मजबूरी ऐसा है। कंपनी जिस हिसाब से बनाया है गाड़ी को मेरा भी समझ में नहीं आ रहा है। हाँ, पॉल्यूशन से बचने का एक ऑप्शन इसमें दिया हुआ है, इस वजह से प्रॉब्लम आता है। तो पॉल्यूशन वगैरह को रिड्यूस करने के लिए कुछ ऐसा कुछ सेंसर वगैरह का उपयोग किया गया है। तो ये कंपनी के लिए मतलब प्राकृतिक के लिए तो बढ़िया है, पर हम लोगों के लिए थोड़ा समस्या हो जाता है यार। हाँ, अगर आप रनिंग चलते हैं, आपका रनिंग ज़्यादा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम आपके ऊपर नहीं आएगा। जैसे आप रनिंग ज़्यादा है, आप दूर दूर तक सफ़र करते हैं तो आपके ऊपर ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन अगर यही जैसे आ भी गए आप 50 मीटर, 100 मीटर, 1 किलोमीटर पे रुक रहा है गाड़ी, बार बार रुक रहा है, बार बार धीरे कर रहे हैं, बार बार रुक रहा है, इस बेस पर ये प्रॉब्लम आता है। तो अगर आप जैसे लंबा सफ़र है आपका थोड़ा, तो आप यह गाड़ी ख़रीद सकते हैं। अगर नहीं ख़रीदे हैं उन भाइयों के लिए मैं बोलना चाहूँगा, तो गाड़ी ख़रीद सकते हैं, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन धीरे धीरे जैसे चलना है, गांव के अंदर रुकना है बार बार, हर घर के आगे में इस टाइप का जैसे काम रहता है। जैसे कि मान लीजिए आप कोई दुकान वगैरह का सेल करते हैं सामान, हर दुकान में रुकना है, थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा दुकान आगे पीछे लगा हुआ है, तो उस जगह पर जैसे आप इसको गाड़ी को रोकते हैं तो इस जगह पर यह प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर इंडिकेट कर देगा आपको कुछ किलोमीटर चलने के बाद, जैसे कि 5 से 10, 15 किलोमीटर चलने के बाद में ये ब्लिंक कर देगा, लिख देगा रिजेक्शन, ये क्लीनिंग, ऐसे कुछ ऑप्शन आता है। तो ये लिख देगा और बीप करेगा, यहाँ पर ची करके एक आवाज़ आता है। तो आपको फिर स्पीड दौड़ाना है बिना गाड़ी को रोके हुए,
55 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, तभी ये प्रॉब्लम सोल्व होता है। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि आप इसको कंपनी पर ही लेके जाएं। अब मैं लेके गया था, मेरा में आया था, तो वह लोग वही बोले, एक तो आप पार्किंग में खड़ा कर दीजिएगा और चला दीजिएगा, इंजन को स्टार्ट कर दीजिएगा मतलब, तो ठीक हो जाएगा। एक तो आप 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाइए गाड़ी को तो ठीक हो जाएगा। और फिर भी अगर ठीक नहीं होता है तो आप एक काम और कर सकते हैं, मैंने तो नहीं किया है लेकिन वहाँ बता रहे थे, अगर ठीक फिर भी नहीं होता है तो 7 किलोमीटर चलाने के बाद में इंजन बंद कर दीजिएगा, 2-4 मिनट रखने के बाद में फिर आप इंजन स्टार्ट करिएगा, फिर वहाँ से रिटर्न वापसी आएगा तो उतना तक में ठीक हो जाएगा इंजन। ये फार्मूला आप 2-3 बार अपना सकते हैं, उतना में प्रॉब्लम आपका ठीक हो जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा फ्रेंड्स। आगे चल के मैं इस गाड़ी के बारे में जो जानकारी मुझे मिलता जाएगा, मैं इस मेरे ब्लॉग चैनल के मदद से आप लोगों के बीच में जानकारी देता रहूँगा, क्योंकि बहुत सारे भाई हैं जो BS6 मॉडल अभी गाड़ी लिए हुए हैं और बहुत लोग जो लेने वाले हैं, तो उन लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट जानकारी है, क्योंकि न्यू में कुछ समझ में आता नहीं है। तो फ्रेंड्स वीडियो पर बने रहिएगा और आगे चल के आपको जानकारी मिलता रहेगा, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।